सफलता की सीढ़ी पर पहला कदम रखें हाईटेक के साथ। हाईटेक कराए बेहतरीन रिपेयरिंग कोर्सेज। हाईटेक दे शिक्षा से लेकर जॉब के सफर तक आपका साथ। हाईटेक के साथ आप सीख सकते हैं लैपटॉप रिपेयरिंग, मोबाइल रिपेयरिंग, एलसीडी रिपेयरिंग, ओसीए, ईएमएमसी रिपेयरिंग और बन सकते हैं रिपेयरिंग तकनीकों में उस्ताद सिर्फ 40 दिन में। जी हाँ, सिर्फ 40 दिन में। आज ही दिए गए नंबर पर कॉल करें और जानें कोर्स से जुड़ी सभी जानकारी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।